इसका नाम है गियर प्राइमर ड्राइव और इसे हम शॉर्टकट में GPD बोलते हैं। इसका काम है क्लच को चलाना और गाड़ी जब हम स्टार्ट करते हैं तो क्लच के ज़रिए से ये क्रैंक को घुमाता है। दोस्तों ये पार्ट जब ख़राब हो जाती है, जब गाड़ी का गियर लगा के हम आगे को भगाते हैं तो गाड़ी सन सन जैसा आवाज़ करता है और इसी कारण से हम इस पार्ट को चेंज करते हैं। अगर आप इस पार्ट को देखेंगे तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये ख़राब हुआ है या नहीं, सिर्फ इसमें दाग जैसा दिखाई देता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये दाग ऊपर से ये दाग दिखाई देता है और साथ में और कुछ नहीं। और इन्हीं की वजह से दोस्तों हमें इसे चेंज करना होता है। इसे देखने से पता नहीं चलता कि ये ख़राब है या नहीं। इसे चेक करने का तरीका बस यही है, गाड़ी आप चलाएं और जब गियर लगा के आगे की ओर भगाते हैं, जैसे गाड़ी चला रहे हैं तो फिर उस टाइम में गाड़ी सन सन जैसा सों जैसा आवाज़ करता है। और जब न्यूट्रल करते हैं, गाड़ी न्यूट्रल में खड़ी रहती है और स्टार्ट रखते हैं तो उसकी आवाज़ अलग रहती है। और गियर में जब गाड़ी को चलाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करती है, सनसनाहट जैसी। तो इसी के लिए हम इस पार्ट को चेंज करते हैं। इसका नाम है गियर पेनियन, गियर प्राइमर ड्राइव, GPD। इसकी अगर प्राइस की बात करें तो होंडा शाइन बाइक की जो गियर प्राइमर ड्राइव है काफ़ी ज़्यादा प्राइस होती है। इसका 589 रुपये प्राइस है। इसे देखिए कि यहाँ पे भी लिखा हुआ है गियर प्राइमरी ड्राइव, इसे हम शॉर्टकट में जैसे बोलते हैं GPD। 589 रुपये में सिर्फ एक पीस। साउंड के लिए ही हम इसे चेंज करते हैं। काम की मैंने अब आपको बता दिया कि काम इसका यही है कि ये पार्ट यहाँ पे लगा हुआ होता है और क्लच हाउसिंग यहाँ पे लगा हुआ होता है। ये क्लच हाउसिंग इस क्लच हाउसिंग के टी से मिला हुआ होता है, इसके साथ इस तरीके से जुड़ा हुआ रहता है। और इन्हीं के साथ दोस्तों ये भी यहाँ पे ऑयल पंप की जो गरारी है ये भी लगा हुआ होता है, लेकिन इसमें आवाज़ से कोई मतलब नहीं है। आवाज़ जो आती है सिर्फ इन्हीं की वजह से आवाज़ आती है, सन सन की आवाज़, और आवाज़ की वजह से हम इसे चेंज करते हैं। अगर इस तरह की आपकी गाड़ी में आवाज़ है, सनसनाहट जैसी आवाज़ है, तो आप इसे बिल्कुल चेंज कर सकते हैं। और इसके लिए आपको पूरा इंजन खोलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ क्लच खोलना होता है। क्लच प्लेट जिस तरीके से चेंज करते हैं उसी तरीके से क्लच प्लेट को चेंज करने के लिए हम सारे पार्ट खोलते हैं। यहाँ पे ये भी खोलने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे भी एक पेनियन होता है जो गाड़ी स्टार्टिंग के लिए काम करता है, किक से जुड़ा हुआ होता है ये पेनियन। इसे खोलने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ क्लच हाउसिंग बाहर निकालना है और ये वाला जो पेनियन है बाहर निकल जाएगी। यहाँ पे इसके अंदर लॉक होता है। इसमें उल्टा सीधा कुछ भी नहीं होता, बाकी उल्टा सीधा कुछ नहीं है, लेकिन इसमें ये जो टिक का निशान है ग्रीन कलर का, इसका मतलब है कि ये पार्ट चेक किया हुआ है, बिल्कुल सही है और ये बिल्कुल जेन्युइन है। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में ऑल नोटिफिकेशन वाली घंटी को ज़रूर दबाएं। मैं हूँ कासिम प्रो, झारखंड गोड्डा नरेनी से।